أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألك الناس عن الساعة قل إنما علمها عند الله وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا. إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا. خالدين فيها أبدا لا يجدون وليا ولا نصيرا. يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا. وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا. ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد. معزز محترم علماء كرام قابل احترام بزرگو نوجوان دوستو عزیزو اللہ کے فضل و کرم سے اس کی توفیق سے ہم لوگوں نے جدید مناہج کی حقیقت کا جو سلسلہ پچھلے ہفتوں میں شروع ہوا اس سلسلے کی دو تین کڑیاں جو گزری ہیں اس میں کچھ تمہیدی باتیں آپ کے سامنے پیش کی گئی ہیں اور اب یہاں سے
براہ راست مصنف کا اور جنہوں نے تعلیق لگائی ہے اس کتاب کے اوپر، جنہوں نے اس خدمت کو انجام دیا ہے، ان کا مقدمہ اور ان کے مقدمے کی چند اہم باتیں جو خصوصی طور پر قابل ذکر ہیں، اس کا تذکرہ انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ کیا جائے گا۔ جیسا کہ ہم لوگ اس سے پہلے یہ بات پڑھ چکے ہیں کہ سوالات کے جوابات پر مشتمل ہے یہ کتاب، جدید مناہج سلف صالحین کے منہج کے بعد جو نئے نئے طریقے امت میں وجود پائے، اس سلسلے میں جو سوالات شیخ صالح بن فوزان الفوزان حفظہ اللہ سے کیے گئے تھے، ان کے جوابات اس کتاب کے اندر اکٹھا کیے گئے ہیں، اور پھر اس کے بعد جنہوں نے ان سوالات کو جمع کیا اور اس کی ریکارڈنگ کی پہلے تو، اور پھر اس کے بعد اسے سن کر کے لکھا، کتابی شکل دی، مصنف کے سامنے پیش کیا، شیخ کے شاگرد جمال بن فریحان الفریحان الحارثی رحمۃ اللہ علیہ، انہوں نے اس کتاب کو جب مرتب کیا اور شیخ صالح فوزان کے سامنے پیش کیا، تو اس کے بعد اس کتاب کی منظوری ہوئی، اس کا موافقہ ہوا کہ اس کو شائع کیا جائے، چھاپا جائے، اور آئے گی بات انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ کہ آج اس وقت ہم 1443 ہجری سے گزر رہے ہیں۔ یہ کتاب، اس کتاب کی ترتیب اور اس کی اشاعت کا، خاص طور پر یہ ایڈیشن جو ہمارے سامنے ہے، آج سے کم و بیش 20 سال پہلے ہوا ہے، اور اس کے بہت سارے ایڈیشن اس کے بعد میں بھی آئے، یہی ایڈیشن جو ہمارے سامنے، اور یہ سوالات جو کیے گئے تھے شیخ صالح فوزان سے، یہ اس سے 10 سال پہلے سے، یعنی 1413 ہجری اور اس کے بعد سال، دو سال، تین سال کے بیچ میں شیخ صالح فوزان حفظہ اللہ سے مختلف علمی مجلسوں میں، حلقات میں یہ سوالات کیے گئے، شیخ نے اس کے جوابات دیے، تو 30 سال پہلے سے اس کتاب کا تعلق ہے۔ آپ دیکھیں کہ اہل علم کی نظریں کتنی زیادہ گہری ہوتی ہیں۔ آج جو حالات ہم لوگ دیکھ رہے ہیں اور اس کتاب کو آج ہم پڑھ رہے ہیں، ظاہر ہے کہ ہم سوچ سکتے ہیں کہ 30 سال پہلے کی یہ کتاب ہے، آج حالات بدل گئے، تو یہ کتاب کس قدر مفید ہو سکتی ہے، نہیں ہو سکتی ہے۔ لیکن آپ دیکھیں کہ شیخ صالح فوزان نے اس وقت ان فرقوں کے سلسلے میں، ان نئے طریقوں راستوں کے سلسلے میں کتنی علمی طور پر، کتنی بصیرت کے ساتھ، اور کہہ لیجئے کہ مضبوطی کے ساتھ، صراحت کے ساتھ، بغیر کسی لاگ لپیٹ کے کس طرح سے رد کیا تھا، کیسے جواب دیا تھا، کیسے نوجوانوں کو خاص طور پر اس حوالے سے بیدار کیا تھا کہ وہ چوکن نہ ہو جائیں، الرٹ ہو جائیں، ایسا نہ ہو کہ یہ فتنے انہیں گھیر لیں یا ان فتنوں میں وہ گھر جائیں۔ تو اس کا اندازہ ہم لگا سکتے ہیں کہ تقریباً 30 سال پہلے کے سوالات ہیں، اور اس کے بعد سلسلہ چلتا رہا، بہت سارے سوالات تھے، سینکڑوں ہزاروں کی تعداد میں سوالات تھے، ان میں سے چند اہم ترین جو سوالات تھے اسے نکال کر کے، اور اس کی بقیہ جو علمی خدمت ہونی چاہیے وہ سب ہونے کے بعد یہ آج سے 20 سال پہلے کتاب چھپ کر کے آئی، اور اسی پر اس کی نئے کئی ایک ایڈیشن شائع ہوئے۔ تو شیخ جمال فریحان الحارثی رحمۃ اللہ علیہ نے، جن کی وفات ہو گئی پچھلے رمضان میں، یعنی جو رمضان گزرا ہے اس سے پہلے والے رمضان میں، ایک سال سے زیادہ کا عرصہ ہو گیا، تو انہوں نے اس کتاب کی پہلی اشاعت پر بھی مقدمہ لکھا تھا اور اس کی دوسری اشاعت پر بھی۔ آپ جانتے ہیں کہ جب کوئی شخص کوئی کتاب لکھتا ہے یا جمع کرتا ہے یا کتاب کی جس انداز سے بھی خدمت ہوتی ہے، تو اس پر اس کا مقدمہ بڑی اہمیت رکھتا ہے، خاص طور پر اگر وہ کسی علمی منہجی شخصیت کی کتاب ہو تو اس کی بہت زیادہ اہمیت ہوتی ہے۔ یہی معاملہ یہاں پر بھی ہے۔ مصنف نے جو چند باتیں یہاں پر ذکر کرنے کے قابل ہیں، اس میں سے ایک بات جو خاص طور پر شیخ نے نقل کی ہے، وہ امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب ہے، الرد علی الجہمیہ۔ بہرحال یہ تو اسماء و صفات کے باب میں ایک گمراہ فرقہ جہمیہ ہے، منکرین صفات کا، تو اس کے رد میں امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب ہے، اس کے مقدمے سے شیخ جمال نے ایک اقتباس یہاں پر نقل کیا ہے، اس سے یہ بات سمجھائی ہے انہوں نے کہ امت جب فتنوں میں گھرتی ہے
तो उम्मत के वो मनहज सलफ पर चलने वाले मुक्तदिर उलमा जो पुख्ता और इल्म वाले होते हैं, बसीरत वाले होते हैं, वो उम्मत की रहनुमाई किस तरह से करते हैं और उनकी रहनुमाई की उम्मत को किस कदर ज़रूरत होती है। अगर ये उलमा अल्लाह तबारक व ताला की तरफ से इस उम्मत की देख रेख, उम्मत की हिफाजत, उम्मत को गुमराही के रास्ते पर चले जाने या गुमराही में पड़ जाने से रोकने के हवाले से जो अपनी ज़िम्मेदारियाँ हैं उसे अदा न करें तो उम्मत की क्या हालत हो जाएगी। तो शेख ने यहाँ पर लिखा है इमाम अहमद बिन हम्बल के हवाले से कि इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि तमाम तारीफ़ें अल्लाह के लिए हैं जिसने रसूलों के इनकिता के बाद, यानी रसूलों का सिलसिला ख़त्म हो चुका है, अब रसूलों के सिलसिले के बाद ख़त्म हो जाने के बाद इस उम्मत के हवाले से, वरना अम्बिया अलैहिस्सलाम के बाद जो भी इनकिता हुआ है उस फतरे में अल्लाह तबारक व ताला का एक निज़ाम रहा है कि अल्लाह ताला अपने दीन की बका के लिए और अपने बंदों की हिदायत और रहनुमाई के लिए, उनको सही रास्ता दिखाने के लिए, गुमराही से बचाने के लिए ये सिलसिला चलाया है हमेशा ही। लेकिन इस उम्मत के हवाले से, जिस उम्मत में हम लोग हैं, इस हवाले से कहते हैं कि कुछ अहले इल्म को अल्लाह ताला ने बाकी रखा है जो गुमराहों को हिदायत की तरफ बुलाते हैं, गुमराही से निकालते हैं, हिदायत की राह दिखाते हैं। अच्छा, इस रास्ते में आने वाली तकलीफ़ें जो होती हैं उस पर सब्र करते हैं। आज ये किताब हमारे सामने है, शेख सालिह फौज़ान की है, ये सवालात के जवाबात उन्होंने दिए हैं। शेख सालिह फौज़ान हफ़िज़ुल्लाह अभी बाहयात हैं, तकरीबन 90 साल की उम्र उनकी हो रही है। अल्लाह से दुआ करें कि अल्लाह ताला उन्हें तवील ज़िंदगी अता फ़रमाए और अल्लाह अज़्ज़ा व जल उनके ज़रिए से अक़ीदे सलफ़ और मनहज सलफ़ की खिदमत लेता रहे, उम्मत के अवाम की, खवास की, हर तबके के लोगों की रहनुमाई अल्लाह तबारक व ताला उनसे कराता रहे और अल्लाह ताला उन्हें शर पसंदों की शर से, हासिदीन की हसद से बचाए और अहले बिदअत और गैर मनहजी या नए मनहज वाले उनकी मौत की जो दुआएँ और तमन्नाएँ कर रहे हैं अल्लाह तबारक व ताला उसके शर से अल्लाह ताला उन्हें बचाए। शेख सालिह फौज़ान मिसाल के तौर पर आज इस किताब या उनके सवालात के जवाबात, उनके दुरूस और उनकी इल्मी हलकात जो चलते हैं उसकी वजह से अहले बिदअत के ऐवानों में और सलफ़ी मकतबे फ़िक्र के अलावा, जो इसके अलावा नए नए रास्ते निकल गए हैं, शख्सियतें हैं, किताबें हैं, जथे हैं, बहुत सारी छोटी बड़ी पार्टियाँ हैं जो दीन और दावत के नाम पर लोगों को गुमराह कर रहे हैं और अपने अपने मफाद को हासिल करने के लिए कोई भी दकीका नुक्ता नहीं छोड़ते हैं, वो हर कोशिश करते हैं, ऐसे लोग कितनी बददुआएं कर रहे होंगे, कितना ज़्यादा वो चाह रहे होंगे कि शेख सालिह फौज़ान का ये सिलसिला बंद हो जाए, शेख सालिह फौज़ान दुनिया से चले जाएं, इनकी मौत हो जाए, ये क्या नहीं कहते हैं, हम सब के ख़िलाफ़ हमेशा बोलते हैं, हमेशा लिखते हैं। तो गुमराही से निकालने के लिए अहले इल्म का एक सिलसिला हर दौर में अल्लाह तबारक व तआला ने जारी रखा है। ये एक मिसाल है, उनकी ईज़ा रिसानियों पर सब्र करते हैं वो उलमा जिन्हें अल्लाह ताला ने अम्बिया अलैहिस्सलाम के बाद बाकी रखा है इस खिदमत के लिए, हर तरह की तकलीफ़ों पर सब्र करते हैं। आपने देखा होगा कि यहाँ तक भी कोशिश की जाती है मीडिया के इस दौर में कि ये सलफ़ी जो खालिस सलफ़ी मकतबे फ़िक्र के जो उलमा हैं और उसके दाई हैं, उसके अलमबरदार हैं, इनके सिलसिले में यहाँ तक प्रोपेगेंडा किया जाता है कि मीडिया पर खबर उड़ाई जाती है कि फ़लाँ की मौत हो गई, फ़लाँ शख्स, फ़लाँ आलिम या फलां शेख की हादसे में वफात हो गई, ऐसा हो गया, अटैक आ गया, आए दिन मीडिया पर झूठी खबरें तक फैलाई जाती हैं। इसके पीछे क्या मकसद होता है? इसके पीछे मकसद ये होता है कि अगरचे वो अपने मकसद में कामयाब ना हो, लेकिन उनके मुहिब्बीन, उसके उस मिशन पर चलने वाले, उनके शागिरदान, उनके तलबा, कम से कम उनको तकलीफ़ तो हो, उलझन तो हो, बेचैनी तो पैदा हो कि शेख सालिह फौज़ान की वफात हो गई, फ़लाँ शख्स की मौत हो गई। तो बहरहाल ईज़ा रिसानी तकलीफ़ देने में भी कोई कमी नहीं छोड़ते, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह ये उलमा इन तकलीफ़ों पर सब्र करते हैं, अल्लाह की किताब के ज़रिए से मुर्दा दिलों को ज़िंदा करते हैं, अल्लाह की किताब के ज़रिए से मुर्दा दिलों को ज़िंदा करते हैं। ये वो निसाब है जिसके ज़रिए से ये मिशन दुनिया के अंदर आम होना चाहिए। अल्लाह ताला ने हिदायत का चश्मा, अल्लाह ने अपनी किताब को बनाया है, अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत को बनाया है। सुन्नत इसी किताबुल्लाह की शरह है, इसकी तफसील है, इसका बयान है, इसकी वजाहत है, इसी की अमली तत्बीक है। तो
किताबुल्लाह के ज़रिए से मुर्दों को ज़िंदा करते हैं, मुर्दा दिलों को ज़िंदा करते हैं। दिल मुर्दा उस वक्त हो जाता है जब वो तौहीद से खाली हो, तौहीद हो तो खलल वाली हो, सुन्नत से खाली हो या सुन्नत के अंदर मिलावटें हों, आमेजिश हो, उसके अंदर मुख्तलिफ बातिल अफकार हों, नज़रियात हों, उसके अंदर हवस हो, उसके अंदर ख्वाहिशात नफसानी हो, उसके अंदर मादी अगराज हों, उसके अंदर नफसी यानी अपनी ज़ाती मफादात हों, कोई भी मकसद जो अल्लाह तबारक व तआला की तौहीद और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के मकसद के अलावा, उस पर अमल और उसकी चाहत के अलावा, सलफ़ उम्मत की राह पर चलने के अलावा, उसकी जस्तजू के अलावा कोई मकसद अगर दाखिल होता है तो समझ लो कि वो सारी खूबियों के बावजूद भी वो दिल मुर्दा है। वो दिल मुर्दा है जिस दिल के अंदर अल्लाह की खालिस तौहीद ना हो और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खालिस सुन्नत ना हो और उम्मत के सलफ का तरीक़ा ना हो। ये है अल्लाह के नूर से अंधों को बीना करते हैं। अल्लाह के नूर से, अल्लाह तबारक व तआला का नूर क्या है? अल्लाह ताला ने अपनी किताब को नूर कहा है, अल्लाह ताला ने अपने नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सिराज मुनीर कहा है, यानी अल्लाह तबारक व तआला की तालीमात, अल्लाह की, अल्लाह का पैगाम जो कुरान करीम में उतरा है उसके ज़रिए से, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खालिस सही सुन्नतों के ज़रिए से ये काम वो करते हैं। तो अंधों को बीना, मेरे भाइयों, ये आँखें देख रही होती हैं लेकिन चूँकि वजूद में जो दिल है सीने के अंदर, इस सीने के अंदर जो दिल है उस दिल में खालिस तौहीद नहीं है, नबी की सुन्नत नहीं है, सलफ का तरीक़ा नहीं है, बल्कि हवस ख्वाहिशात नफसानी मफादात अगराज शख्सियत परस्तियाँ वगैरह वगैरह मफादात उसके अंदर मौजूद हैं। इसलिए गरचे ये निगाहें देख तो रही हैं लेकिन दिलों की बीनाई ना होने की वजह से ये देखने वाली आँखें भी नाबीना हो जाती हैं। कुरान करीम में अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है इन्नहा ला तअमल अबसार फइन्नहा ला तअमल अबसार वलाकिन तअमल कुलूबुल लती फिस सुदूर। निगाहें अंधी नहीं होती बल्कि वो सीनों में जो दिल है ना, वो दिल अंधे हो जाते हैं। तो सीनों में जो दिल है वो अंधे हो जाते हैं तो उसकी वजह से ये देखने वाली निगाहें बज़ाहिर देखती हैं लेकिन अंधी हो जाती हैं। यही तो वजह है मेरे भाइयों कि एक आदमी के दिल के अंदर जब सही मनहज ना हो, सही अकीदा ना हो, सही रास्ता ना हो, सही फिक्र और सोच ना हो, तो आदमी सारी किताबें कुरान करीम अल्लाह तबारक व ताला की किताब को पढ़ता है, नबी की सुन्नत को पढ़ता है, अहले इल्म की बातों को सुनता है लेकिन बिल्कुल भी उस पर तवज्जो नहीं देता क्योंकि दिल यहाँ से अंधा हो चुका है, उसकी निगाहों में किसी और चीज़ की कोई कीमत नहीं है। इसलिए यहाँ सबसे बड़ा बुतखाना कायम हो जाता है और इसकी वजह से मेरे भाइयों साथियों निगाहें भी हक नहीं देखती हैं, देखती हैं तो कबूलियत के तौर पर नहीं देखती हैं, जैसा कि कुरान करीम के अंदर इस बात को अल्लाह तबारक व तआला ने कई जगहों पर बयान फरमाया है। उनके पास आँखें हैं लेकिन वो देखते नहीं हैं, उनके पास कान है लेकिन वो सुनते नहीं, उनके पास दिल है मगर वो समझते नहीं हैं। तो मतलब ये है कि वो देखते भी हैं, सुनते भी हैं, समझते भी हैं लेकिन उसको कबूल नहीं करते हैं, उसे सही तौर पर तस्लीम नहीं करते हैं। ये सबसे बड़ा ऐब उनके यहाँ पाया जाता है। उसके बाद कहते हैं कि इबलीस के गुमराह किए हुए, इबलीस के बहकाए हुए न जाने कितने ऐसे लोग हैं जिन्हें इन उलमा ने, जो अंबिया अलैहिस्सलाम की डगर पर चलने वाले उलमा हैं, इन उलमा ने उन्हें राह रास्त दिखाया है, सीधा रास्ता दिखाया, हिदायत की राह की रहनुमाई की है, जिन्हें शैतान ने, इबलीस ने गुमराह कर रखा था, उन्हें बहका रखा था। ऐसे ही न जाने कितने भटके हुए हैं जिनकी रहनुमाई उन्होंने की है, ये इन उलमा का काम है। कहते हैं इन उलमा की इन कोशिशों से, इनकी खिदमात से लोगों पर तो बहुत अच्छा असर हुआ लेकिन हुआ ये कि इन लोगों पर अहले इल्म का बहुत बुरा असर हुआ। जिन लोगों ने कबूल कर लिया, जिन लोगों ने मान लिया, तस्लीम कर लिया, उन पर तो बहुत अच्छा असर हुआ लेकिन जो लोग नहीं मानने वाले हैं, जिनके दिलों में कजी है, जिनके दिलों में इन्हिराफ है, जिन्हें अल्लाह तबारक व तआला ने तौफीक से दूर कर रखा है, जिनके दिलों को, जाहिर है कि उनके ऊपर अहले इल्म का बहुत बुरा असर होता है, वो उनके दुश्मन बन जाते हैं, उन्हें मुख्तलिफ अंदाज से जदोकोप करते हैं, उनके बस में हो तो उन्हें वो जान से भी मारने की कोशिश करते हैं। ऐसे कितने वाक़यात मौजूद हैं और इसीलिए उम्मत के उलमा मुहद्दिसीन की सीरत में आप पाएंगे कि किसी बदअकीदगी के ख़िलाफ़ अगर उसकी कोई इल्मी काविश है, ज़बानी काविश हो, किताब की शक्ल में हो, तो उसका पूरा इंतकाम लेने के लिए ये लोग करते हैं उन उलमा से।
इसलिए कि उनके ख़िलाफ़ बात कर रहे हैं, उनके मौक़िफ़ के ख़िलाफ़ है, उनके नज़रिए के ख़िलाफ़ बात है। तो हक से इंसान जब दूर हो जाता है तो हक का दुश्मन बन जाता है, अहले हक का दुश्मन बन जाता है, उलमाए हक का दुश्मन बन जाता है, इस मिशन का दुश्मन बन जाता है। ये चीज़ है। कहते हैं कि ये अल्लाह की किताबों से गुनहगारों की तहरीफ़, जो भी हद से आगे बढ़ने वाले हैं क़ुरान करीम के अंदर हेरा फेरी करते हैं, तहरीफ़ करते हैं, आयात के अल्फाज मानी तक बदलने की कोशिश करते हैं, उसकी तफसीर को बिगाड़ते हैं, ऐसे ही जो लोग भी बातिल अपने बातिल को रवाज देने के लिए, बातिल को फैलाने के लिए जो भी उसके अंदर नुक्ता संजियां करते हैं, जो भी काट छांट करते हैं, तराश खराश करते हैं, उसको ये उलमा साफ़ सुथरा करते हैं, तहरीफ़ को ख़त्म करके हक वाज़ह करते हैं, काट छांट को निकाल करके सच्चाई वाज़ह करते हैं, और जो भी जाहिलों के यहाँ बेजा खींच तान पाई जाती है, जो तावीलात पाई जाती हैं, तावील के दो माने होते हैं, तावील खालिस सही तफसीर के माने में है तावील, ठीक है, तो ये तो बिल्कुल हक है, इसमें कोई शक नहीं है, लेकिन एक तावील बमाना तहरीफ़ है, बमाना उसके अंदर कमी बेशी करना है, खींच तान करना है, अपनी हवस और ख्वाहिशात के मुताबिक उसको खींच करके फिट करना है, इस तावील के माने में है। तावील अल जाहिलीन, अल्लाह के नबी ने फरमाया जाहिलों की तावील को भी क्या करते हैं, ख़त्म करते हैं। तो इसमें इस मुकदमे के इस इक्तिबास में इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह ने आप देखिए कितनी अजीम शान बात कही है। अंदाज़ा लगाइए कि ये उलमा हमारे लिए कितनी बड़ी नेमत है। ये अइम्मे मुहद्दिसीन जो गुजरे हैं अपने दौर में और उसके उन्हीं के नक्शे कदम पर चलने वाले आज जो उलमा उम्मत के अंदर मौजूद हैं, एक मिसाल हमारे सामने शेख साले फौजान की है हाफिज़हुल्लाह, जो बाहयात हैं अभी अल्हम्दुलिल्लाह, सेहत के साथ आफ़ियत के साथ उम्मत की रहनुमाई कर रहे हैं। ये उम्मत के लिए कितना बड़ा और कितना अजीम सरमाया है कि इनके ज़रिए से अल्लाह ताला लोगों को गुमराही से ज़लालत से बचा रहा है। तो बहरहाल शेख ये कह रहे हैं कि अब आज जो हालत है, कहते हैं मैं ये महसूस करता हूँ कि उसी उलमा के तबके का, उसी उलमा के झुरमुट का एक हिस्सा शेख साले फौजान अल फौजान है, जो हमारे उस्ताद हैं, जो उसी मिशन पर अल्हम्दुलिल्लाह काम कर रहे हैं, सारी दुनिया को मनहज सलफ़ की रहनुमाई कर रहे हैं, गुमराहों को उनकी गुमराही से निकाल रहे हैं। और आज उस दौर के हिसाब से, आज 30 साल पहले के हिसाब से उन्होंने कहा है कि बहुत सारे लोग जो शुबहात फैलाने वाले हैं, गुमराहियाँ फैलाने वाले हैं अपनी कैसेटों के ज़रिए से, आज तो कैसेटों का तस्वूर भी नहीं रह गया, मीडिया काफ़ी डेवलप हो गया, काफ़ी दूर तक पहुँच चुका है, आदमी सेकंडों में बल्कि लाइव सिलसिला चलता रहता है और जो भी बातें आदमी कहता है, जो भी बातें फैलाता है वो फैलती रहती हैं। तो उन्होंने कहा कि जो कैसेटों के ज़रिए से गुमराही फैलाते हैं, शुबहात फैलाते हैं, ऐसे लोगों की कसरत हो चुकी है, सुन्नत के पर्दे में, सुन्नत के नाम पर, सुन्नत के पर्दे में ऐसी किताबों को फैलाते हैं, ऐसे मैगज़ीनों का चलन करते हैं जो लोगों के यहाँ गुमराहियाँ पैदा करती हैं। तो ऐसे लोगों, ऐसी जो एक्टिविटीज़ चलती हैं बातिल परिस्तों की तरफ से, इसका इजाला करते हैं शेख साले फौजान अल फौजान, जो उसी ग्रुप या उसी अहले इल्म की टीम से अल्हम्दुलिल्लाह ताल्लुक़ रखते हैं जिन्होंने इस मिशन को अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाया है। खैर, उसके बाद इन्होंने इस बात की वजाहत की है कि 1413 हिजरी में ख़ास तौर पर ताइफ़ के इलाके में, जो शेख साले फौजान के मतलब सैफिया में, गर्मी की सीज़न में जो लंबे दुरूस हुआ करते थे, दो दो महीने के, ढाई ढाई महीने के, और जिसके अंदर पूरी दुनिया से तलबा आते थे और शेख से इस्तिफादा करते थे, उस वक्त ये सवालात जो भी थे उसमें से ख़ास तौर पर निकाले गए। अच्छा, इसके बाद अगला जो एडिशन जो हमारे सामने, इस एडिशन के बारे में ख़ास तौर पर इसमें बड़ी अहम बातें शेख ने, मुसन्निफ़ ने लिखी हैं। सबसे पहली बात तो जो काबिले बयान है, जिसकी वजाहत यहाँ पर शेख ने की है और करना चाहिए, वो ये है, और ये भी याद रखें कि ये भी आज से 20 साल 22 साल पहले की बात है। वो कहते हैं कि आज मुसलमानों के हालात पर गौर करें, उस वक्त और आज हम लोग भी गौर करें, मुसलमानों के हालात पर गौर करें तो बड़ा अजीबोगरीब मंज़रनामा दिखाई देता है, बड़ा अजीबोगरीब मंज़र है। मिसाल के तौर पर कहते हैं कोई किसी को देखो तो वो जाहिल है, यानी उसको इल्म से कोई लेना देना नहीं है, बस वो अपनी दुनिया में मस्त मगन है, इल्म से कोई राबता नहीं, कोई शनासाई नहीं, कोई कि ना किसी आलिम से ताल्लुक़ है, ना किसी इल्मी मजलिस से ताल्लुक़ है, ना किसी हल्के इल्म से ताल्लुक़ है, हत्ता कि जो जुमा, जिसे अल्लाह तबारक व तआला ने दीन का एक वाजिब हिस्सा बना दिया है, वो दीन का इज्तिमा है, जो किताब व सुन्नत ने वाजिब करार दिया है और जो शरीयत के अंदर बुनियादी हैसियत रखने वाला
काम है उसमें भी कितने लोग हैं जो सही से हाजिर नहीं होते, कितने ऐसे मुसलमान हैं जो अखीर में जब वो नमाज जमात खड़ी होने वाली होती है तो पहुँचते हैं, कुछ लोगों की वो भी छूट जाती है। तो कहते हैं एक तबका ऐसा जो बिल्कुल जाहिल है, उसको किसी भी इल्म से कोई शनासाई नहीं है। कुछ लोग ऐसे हैं जो इल्म से रिश्ता रखते हैं, किसी के यहाँ जाते हैं, किसी को सुनते हैं, किसी को फॉलो करते हैं, लेकिन वो धोखा खाए हुए हैं। जिसको सुनना चाहिए उसको नहीं सुनते हैं, जिसको नहीं सुनना चाहिए उसको सुनते हैं, जिसको नहीं पढ़ना चाहिए उसको पढ़ते हैं, जिसको पढ़ना चाहिए उसको नहीं पढ़ते हैं। तो इल्म से है रिश्ता लेकिन बातिल इल्म से रिश्ता है, गैर मुस्तनद इल्म से उनका ताल्लुक, इसलिए वो क्या है, धोखा खाए हुए हैं, फरेब खाए हुए हैं। तो एक है जो खुद धोखा खाया हुआ रहता है, वो अपने आप में जिसको खुद जिसको महसूस करता है कि सुनना चाहिए सुनता है, जिसको पढ़ना चाहिए पढ़ता है, और समझता है कि मैं जो कर रहा हूँ अपनी समझ के मुताबिक सबसे अच्छा कर रहा हूँ। एक तबका तीसरा वो है जिसे लोगों ने वरगला करके फरेब दिया हुआ है। अब ये वो तबका है ना, जो कुछ लोगों का मोहरा बन गया है। आज भी हमारे बीच में बहुत सारे लोग घुस घुस करके मस्जिदों में यहाँ वहाँ नौजवानों को वरगलाना, उनको बहुत सारी बातें ऐसी बतलाना ताकि वो उनके जहन को फौरी तौर पर मोड़ दिया जाए। तो कुछ लोग खुद फरेब खाए हुए हैं, धोखे में पड़े हुए हैं, कुछ लोगों को फरेब दिया गया है, यानी वो किसी के हथकंडे में फंस गए हैं और बहक गए हैं और उसी के होकर के रह गए हैं, उसी की हिमायत, उसी का नाम, उसी का चर्चा, और वो भी समझते हैं कि हमें उसी का दाई बन जाना चाहिए। ये सारी बातें इजमाली हैं, सब आगे इंशाअल्लाह तबारक व तआला खुल जाएंगी, नामों के साथ खुल जाएंगी, शख्सियतों के नाम आएंगे, जमातों के नाम आएंगे, एक्टिविटीज़ उनके सामने आएगी, उनकी किताबों के हवाले आएंगे, उनकी कैसेटों के हवाले आएंगे, सारी चीज़ें इंशाअल्लाह तबारक व तआला आएंगी। चूँकि तमहीद है इसलिए तमहीद के तौर पर ही हम बातें कर रहे हैं। कहते हैं कोई गुमराह है, रास्ते से भटका हुआ है, किसी को हम देखते हैं तो वो अपनी ख्वाहिशात के मुताबिक ज़िंदगी गुजार रहा है। ये लोगों मुसलमानों की हालत ज़ार बयान कर रहे हैं कि कोई ऐसा है, कोई ऐसा है, कोई ऐसा है। कहते हैं कोई ऐसा है जो शोहरत के पीछे भाग रहा है, कैसे नाम होगा, कैसे सस्ती शोहरत के लिए सब कुछ बेचने को तैयार है। दीन बिक जाए, अकीदा बिक जाए, मनहज बिक जाए, सब बिक जाए, लेकिन शोहरत हो, सारी दुनिया में उनका नाम लिया जा रहा हो। ये एक तबका ऐसा भी है। कुछ लोग ऐसे हैं जो इल्म वाले नहीं हैं लेकिन इल्म के झूठे दावेदार हैं, मुतालिमीन, जिसके बारे में शेख साले फौजान, शेख बकर बिन अब्दुल्ला अबू जैद रहमतुल्लाह अलैह की किताबें मौजूद हैं, अत्तालुम व असरहु अलल फिक्र वल किताब। बहरहाल तो कुछ लोग ऐसे हैं जो इल्म वाले नहीं हैं लेकिन उनको अपने आप को ये समझ रखा है कि हम इल्म वाले हैं, है ना, ऐसा भी एक तबका है। कोई ऐसा है अल्हम्दुलिल्लाह जो इल्म वाला है और साथ साथ में इल्म पर अमल करने वाला भी है, यानी आलिम बा अमल है, ऐसे लोग भी अल्हम्दुलिल्लाह मौजूद हैं। कुछ लोग ऐसे लोग हैं जो हिदायत के रास्ते पर चल रहे हैं, हिदायत के पैरोकार हैं और लोगों को हिदायत की रहनुमाई भी कर रहे हैं, यानी खुद हिदायत याफ्ता हैं और लोगों को राह रास्ते भी दिखा रहे हैं, ऐसे लोग भी हैं। कुछ लोग ऐसे हैं जो मसले मसाइल का इल्म हासिल करना चाहते हैं, यानी मसला पूछने वाले लोग हैं, फतवा पूछने वाले लोग चाहते हैं कि इल्म हासिल हो, वो चाहते हैं कि किसी मसले में सही रहनुमाई हो, हक क्या है, हलाल क्या है, जायज़ है या नाजायज़ है, उसका इल्म हासिल करना चाहते हैं। और कुछ लोग अल्हम्दुलिल्लाह ऐसे हैं जो सुन्नत की हिमायत के लिए, सुन्नत के मिशन के लिए हर तरह की कुर्बानी देने के लिए तैयार हैं। तो ये एक सरसरी तौर पर, इजमाली तौर पर एक मंजरनामा शेख ने पेश किया है कि हम अपने इस दौर में जब नज़र डालते हैं तो मुसलमानों की यह हालत है, मुसलमानों की ये हालत है। अब उम्मते इजाबत जिसको हम मुसलमान कहते हैं, उसके हवाले से कहते हैं कि अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया था कि जो मेरे बाद ज़िंदा रहेंगे वो बहुत ज़्यादा इख्तलाफ़ देखेंगे, मैं अश्विन कुम्बादी फ़सैर अख्तिलाफ़न कसीरा। कहते हैं कि सरसरी तौर पर भी अपने मुल्क का, अपने माहौल का जायज़ा ले लें तो इतना तो हमें दिखाई देता है, मुसलमानों के अंदर इतने तबकात हैं। अब सवाल ये पैदा होता है कि इन सब लोगों को उस राह पर लाने के लिए जो अल्लाह के नबी के सहाबा का, ताबीन का रास्ता था, उस रास्ते पर लाने के लिए हमें करना क्या पड़ेगा, वही काम जो है जो अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया था कि मेरी सुन्नत है, मेरे खुलफाए राशिदीन का तरीक़ा है, उसी पर सब लोग आ जाओ तो इस सारे इख्तलाफ ख़त्म हो जाएंगे, सारे इख्तलाफात ख़त्म हो जाएंगे और सब के सब उस रास्ते पर आ जाएंगे जिस रास्ते पर चलने से दुनिया में भी इज्जत है, आखिरत में अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से जन्नत का वादा है। और दूसरी चीज़ ये है कि दुनिया के अंदर आदमी
गुमराही से, जलालत से बचेगा, बिदात से अपने आप को बचा सकेगा। ये सारी बातें हैं जिसके नतीजे में, जो इस नतीजे में हमें हासिल होंगी। अच्छा, उसके बाद कहते हैं कि अब सवाल ये है कि ये सुन्नत हमारे सामने है, खुलफाए राशिदीन का तरीक़ा हमारे सामने है, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने उसकी हिफाजत की जिम्मेदारी ली है और पूरे तौर पर वो महफूज है। दिलों में वसअत होनी चाहिए, तंग नज़री नहीं होनी चाहिए, किसी भी तरह का रुझान और मैलान नहीं होना चाहिए। बिल्कुल सुथरे दिल के साथ अगर इस तरफ इंसान तवज्जो दे तो आसानी के साथ ये हक का रास्ता उसे दिखाई देगा। लेकिन अफसोस ये है कि जो लोग तंग नज़री, दिलों के अंदर कोई रुझान, कोई मैलान, किसी न किसी सिम बटे हुए हैं, गए हुए हैं, वो इस चीज़ को उस तरह से नहीं देखते जिस तरह से देखना चाहिए। अब मसला ये है कि लोग क्या करते हैं, लोग अपनी अक्लों का इस्तेमाल करते हैं, लोग अपने जज्बात का इस्तेमाल करते हैं, लोग किसी बड़े का हवाला देते हैं, लोग किसी हैसियत से किसी शख्सियत का हवाला देते हैं, किसी जमात, किसी फ़िरक़े का हवाला देते हैं और उसकी बुनियाद पर वो बहक जाते हैं, दूसरों को भी बहकाते हैं, उनके कदम भी डगमगा जाते हैं और लोगों को भी उसी रास्ते पर वो डाल देते हैं। तो कहते हैं कि ये सूरत हाल इस वक्त उम्मत की है सरसरी तौर पर। अब अगर 30 साल पहले ये हालात थे तो आज हम लोग देखें कितने लोग, कितने फ़िरके, कितनी धड़े और कितने अफराद, कितनी शख्सियात, कितने नज़रियात का इजाफा हो चुका है। और मुश्किल ये है कि जो चीज़ भी निकल करके आती है वो इस तरह से लोगों के जहनों पर हावी हो जाती है कि लोगों को वो हक समझ में आता है, लोग उसकी तरफ माइल होते हैं, लोग उसका सपोर्ट करने के लिए खड़े हो जाते हैं। और यही नहीं बल्कि सारी कोशिशों को उसके मुकाबले में वो कंडम करते हैं, सारी कोशिशों को वो ख़त्म करते हैं, उसकी हैसियत ख़त्म करते हैं, बल्कि वो मनमानी उसके मनफियात निकालते हैं, उसके निगेटिव्स पहलू निकाल निकाल करके पेश करते हैं ताकि लोगों को उसे नफ़रत दिलाएं। और हमेशा बातिल का, हक के ख़िलाफ़ का ये सबसे बड़ा मिशन रहा है कि वो अपने आप को प्रमोट करता है और सही कोशिशों को हक को और राह सलफ़ को, जिसको हम राह सलफ़ कह रहे हैं, उसके अंदर मुख्तलिफ़ अंदाज़ की कमियाँ को, तो कुछ नहीं अगर मिलता है तो क्या कहते हैं, कहते हैं बहुत पुरानी चीज़ हो चुकी है, बहुत पुरानी चीज़ है। ये दौर जदीद दौर है, तरक्की याफ्ता दौर है, हालात बदल गए दुनिया के, दुनिया कहाँ से कहाँ तक पहुँच गई, आबादी कितनी बढ़ गई, टेक्नोलॉजी का ज़माना है। और इस वक्त अब अगर हम वो पुरानी बात करेंगे तो ये बड़ी नादानी होगी, कहाँ वो पुरानी बातें पुराने दौर के लिए थी, आज का ये नया दौर है, वो पुरानी बातें आज के इस नए दौर में कैसे हमारी रहनुमाई कर सकती हैं, कुछ नहीं पाते हैं। तो ये आम तौर पर अहले बिदात का तरीक़ा है, इसीलिए तो नया निकालते हैं, इसीलिए तो नई थियरी लाते हैं, नया नज़रिया लाते हैं, नई सोच लाते हैं और नए जहन को, नई उम्र के लोगों को अपील करने में उनको आसानी होती है और आसानी से उनको बहका ले जाते हैं, गुमराह कर ले जाते हैं। तो बहरहाल ये है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो रहनुमाइयाँ हैं इस हवाले से, वो हमारे सामने हम लोग जानते हैं कि किस तरीके से उम्मत इससे बच सकती है। सुन्नत का रास्ता है, इसके सिवा कोई रास्ता नहीं है। और बहरहाल शेख ने यहाँ पर बड़ी वजाहत से लिखा है कि तमाम मुसलमानों पर, उमूमी तौर पर तमाम मुसलमान और खसूसियत के साथ नौजवान, इनकी ज़िम्मेदारी है जो अल्लाह तबारक व ताला से दुनिया में आखरत में खैर की उम्मीद रखते हों, सआदत चाहते हों, कामयाबी चाहते हों, नजात चाहते हों और इस मामले में फ़िक्रमंद हो सकते हों, उनको चाहिए कि वो क्या करें। पहला काम, चंद जुमले शेख ने लिखे हैं और उन जुमलों पर आप गौर करें कि हमें क्या करना चाहिए। वो कहते हैं जो भी दुनिया और आखिरत पे अपनी नजात चाहता है, सआदत चाहता है, कामयाबी चाहता है, उसको चाहिए कि सबसे पहला काम वो फितनों की जगहों से चौकन्ना रहे। ये दौर ऐसा है कि हमें यह सोचना है कि फितना तो नहीं है, फितने में ना कहीं पड़ जाए, यानी फितने का एक अंदेशा हरदम रहना चाहिए, फितने का अंदेशा हरदम रहना चाहिए। कोई भी नई आवाज़, कोई भी नई बाग आपको सुनाई दे तो आप उसमें खैर महसूस करने से पहले शर महसूस करें। क्यों मालूम है आपको? क्योंकि अभी यह आवाज़ आई है, यह आवाज़ अभी आई, नई आवाज़ है, जो पुरानी आवाज़ है
जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आवाज़, सहाबा की आवाज़, उसी नक्श कदम पर चलने वालों की जो आवाज़ थी वो तो पहले से है हमारे पास। इसलिए जो भी नई चीज़ आए, नया नाम आए, नई जमात आए, नया नई तहरीक आए और नया कोई दावती मिशन लेकर के आपके सामने आए, कोई सरगर्मी आपके सामने ला करके पेश करे, उसकी अच्छाइयाँ भलाइयाँ आपको बतलाए, तो आपका काम, हमारा काम क्या है कि हम सबसे पहले चौंकन्ना रहें कि ये सही नहीं होगा, सही होगा नहीं, सही नहीं होगा, ये हमें सोच के रहना है। क्यों? इसलिए कि हमारे पास असल रास्ता तो मौजूद है पहले से, इसलिए नया जो आ रहा है तो हमें इतना फ़र्क करना ज़रूरी है ये जानने के लिए कि क्या ये उसी असल की ताईद करने वाला है, उसी नक्श पर चलने वाला है, उसी मिशन पर चलने वाला है, या नया नाम है तो नया काम भी है इसका। हमें चौंकन्ना रहना चाहिए। अगर चौंकन्ना नहीं रहेंगे तो फिर हम उलझ जाएंगे, वो चीज़ हम पर हावी हो जाएगी, हम बहक जाएंगे। तो चौकन्ना रहना, अलर्ट रहना ज़रूरी है। अच्छा, खैर, कहते हैं नंबर दो, दूरी अख्तियार करें, दूर रहें, इज्तनाब करें। ऐसे ही कहते हैं कि उन समंदरों में गोता लगाने की कोशिश ना करें। कुछ लोग क्या कहते हैं, कहते हैं ठीक है, नई नई आवाज़ है, नया नाम है, नया मिशन है, लेकिन हमें चाहिए कि तरत देखते हैं, करीब जा कर के सुने तो सही उनको, पढ़ें तो सही उनको, करीब तो जाएँ उनको, उनके लोगों से मुलाकात तो करें, देखें तो सही कम से कम कि क्या बोलते हैं। ये सबसे ख़तरनाक कदम है मेरे भाइयों। बिदतें जो है ना, बिदतें ये आंकड़े हैं, आंकड़े ऐसे कांटे हैं कि वो हमको पूरे तौर पर घसीट करके लेकर के चले जाएंगे। कलालीब, जैसा कि अल्लाह के नबी ने फरमाया था कि सादान के कलालीब होंगे, यानी वो कांटेदार जो दरख्त होते हैं जिनके अंदर आदमी फंस जाए तो जिस्म के टुकड़े एक झटके में हो जाए, चंद सेकंडों में इंसान टुकड़े टुकड़े हो जाए। तो कहते हैं कि क्या करना चाहिए, इन समंदरों में गोता लगाने की कोशिश ना करें, बल्कि आदमी को चाहिए कि वो उससे दूर रहे। ऐसे ही कहते हैं जो उसमें चला जाएगा वो फितने से बाकी नहीं बचेगा, और गुमराही की तरफ बुलाने वाले, गुमराही की तरफ जो बुलाने वाले लोग हैं उनसे पूरे तौर पर दूरी अख्तियार करें। हमें आपसे कोई मतलब नहीं है, हमें आपसे कोई लेना देना नहीं है, ये है। और तलाश करें सुन्नत वाले कहाँ हैं, सुन्नत की राह पर चलने वाले कहाँ हैं, सुन्नत के मिशन की दावत देने वाले कहाँ हैं, उनके साथ वाबस्तगी रखें, और जो ऐसे लोग नहीं हैं उनसे किनारा कशी अख्तियार करें। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो बज़ाहिर सामने आपके सुन्नत का ही नाम लेंगे, सहाबा का ही नाम लेंगे, आपको वही सारी बातें बतलाएँगे जो आप कहते हैं, जो आप सुनते हैं अपने असलाफ़ के हवाले से। क्यों? इसलिए कि यही तो उनका हथकंडा है, इसी नाम से तो वो आपको हमको बहका सकते हैं। इसलिए हमें चाहिए कि हम क्या करें, चौकन्ना रहें। नाम सुन्नत का लेंगे लेकिन सुन्नत से बहुत ज़्यादा दूर रहेंगे। दो तरह के अफराद शेख कहते हैं, या तो वो दुश्मनान इस्लाम के मफाद के लिए काम करते हैं, और या तो फिर जाहिल होते हैं, जाहिल होते हैं, किसी ने उनको बुलाया तो भी बुलाने लगे, और या तो वो बाकायदा प्लान शुदा मनसूबा बंद किसी मिशन के तौर पर, किसी हदफ के तौर पर काम करते हैं। और सब नाम आएंगे इंशाल्लाह, तब सारी एक्टिविटीज़ आएंगे तो आपको मालूम पड़ेगा कि ये कोई हवा में बात नहीं कही जा रही है, सब हकीकत के आईने में है, दलायल और उसूलों की रोशनी में है। बहरहाल, तो खुलासे कलाम ये है कि हमें इस तरह के हालात और फितनों में ये रास्ता अख्तियार करना चाहिए, और किसी भी सूरत में कोई भी ऐसी बात, कोई भी ऐसा फतवा, कोई भी ऐसी किताब, कोई भी ऐसी ऐसा हलके इल्म, कोई भी ऐसा दर्स हरगिज़ हरगिज़ ज्वाइन नहीं करना चाहिए जिसका कोई मिशन वाज़ेह ना हो। अल्लाह से दुआ करते हैं कि अल्लाह तबारक ताला हमें और आपको शेख की नसीहतों पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन रब्बल आलमीन। अगर ऐसा हम नहीं करेंगे तो वही ख़तरा होगा मेरे भाइयों कि हमने मीठा समझा और हमें कड़वा पिला दिया गया, हमने उसको बहुत ही ज़्यादा कीमती समझा, हमने उससे मोहब्बत की, चाहत की, लेकिन हम धोखे में पड़ गए। इसलिए हमें अलर्ट रहना ज़रूरी है। अल्लाह ताला हमें इसकी तौफीक अता फरमाए। आमीन रब्बिल आलमीन। वसल्लल्लाहु वसल्लम वबारक अला नबीना मुहम्मद वअला आलिही वसहबिही अजमईन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।